Hello everyone. Uh, so this is a very simple video, a very basic video, but it will go from a level you can say from very basic beginner level to moderate level and a bit of hard develop you can say regarding cardiology. But you can say 80% of this video will cover the basic stuff that will lay down the foundation for cardiology. So doesn't matter whether you have BTR notes or you have notes of Nikita Nandwani or you have notes of any platform for serving. Uh, what I see is there is a lack of understanding of the basic concept of cardiology, and that's why people struggle a lot when it comes to graph of physiology. You can see a lot of pressure volume graphs and different kinds of graphs, and you are told कि इस पॉइंट पे क्या हो रहा है बताइए आप यहाँ पे एंड वो लोग नहीं बता पाते हैं रीज़न भी कि उन्होंने चीज़ें याद तो कर ली है बस समझ नहीं पाए उतने अच्छे से क्योंकि टाइम कम होता है डीपीजी के दौरान। तो इसको हम लोग समझेंगे कि इजी लैंग्वेज में ग्राफ के बाद में आएंगे बट इजी लैंग्वेज में एक बेसिक क्या है कार्डियोलॉजी के बेसिक फिजियोलॉजी के बारे में और इन सब टर्म्स को अगर आप हटा के समझिए कि बेसिक कार्डियक साइकिल में होता क्या है आखिर क्या क्या इवेंट्स हैं इसके अंदर क्या क्या हो रहा है कैसे ब्लड आ रहा है कैसे ब्लड जा रहा है पूरा खेल इसी का है कैसे प्रेशर बढ़ रहा है कैसे वॉल्यूम बढ़ रहा है घट रहा है सब इसमें आपको समझना है कौन सी वॉल्व कब क्लोज हो रही है कौन सा हार्ट साउंड आ रहा है बेसिक चीज़ आप यहाँ पे समझ गए तो फिर आपका नेक्स्ट लेवल होगा इसके बाद कि इससे रिलेटेड कि मर्मर्स क्या होते हैं या फिर आप थोड़ा सा जेबीपी उसके बाद समझ सकते हैं थोड़ा सा पल्स की जो ट्रेसिंग होती है आपकी वो समझ सकते हैं क्योंकि ये सब क्वेश्चन आते हैं अगेन आई वुड से कि बहुत इन डेप्थ नहीं पूछा जाता ना एक सवाल होगा या फिर हो सकता है कभी कभी नहीं भी होता बहुत सिंपल से सवाल होते हैं कई बार किसी कंडीशन को लेके होते हैं जैसे बहुत कॉमनली एचओसीएम को लेके सवाल आता है तो अगर आप बस एचओसीएम पढ़ लें तो भी आपके कई बार नीट पीजी का काम हो जाता है मतलब मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा करना बट हो जाता है क्योंकि ऐसा रिसेंट ट्रेंड देखा गया है कि बहुत घुस के लोग ऐसा नहीं पूछ रहे हैं जैसे मतलब कोचिंग वाले पढ़ा देते हैं लेकिन फिर भी समझने के लिए हमें ये सब चीज़ें आनी चाहिए। तो बेसिकली इस वीडियो से पैदा होगा उन बच्चों को जो एमबीबीएस प्रॉफ की तैयारी कर रहे हैं जो नीट पीजी आईनेट या एफएमजी फॉर एग्जांपल एफएमजी 2025 का was way harder than I would say in some aspect way harder than नीट पीजी 25 मतलब ये बवाल आया था एफएमजी इस साल इसलिए पासिंग रेट बहुत कम हो गया एंड एवरीथिंग that happens in this country somehow only happens to एफएमजी मतलब ये बेचारे बाहर पढ़ के आएंगे ठीक है देन इनको 2 साल इंटर्नशिप भी करनी है एफएमजी भी क्लियर करना है और यदि इनका एफएमजी क्लियर नहीं होता फिर वो 2 साल वाली इंटर्नशिप भी नहीं मिलेगी मतलब टैलेंट लॉस पे लॉस होता जा रहा है तो नेवरदलेस पहले आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर लीजिए एंड फॉर नीट पीजी एंड आईसेट अनप्रेडिक्टेबल पेपर होता जा रहा है नीट पीजी और आईसेट दोनों का आईसेट नीट पीजी ऐसा बनता जा रहा है नीट पीजी आईसेट ऐसा बनता जा रहा है एंड दोनों में क्वेश्चंस जो है उनमें एक ओवरलैप देखने जा रहा है जो कि अनयूजुअल है कि अगर आप आज से 10 साल पहले चले जाओ तो बहुत क्लियर कट डिस्टिंक्शन होता था इन द मैनर आईआईटी पेपर वाज फ्रेम्ड इन द मैनर नीट पीजी पेपर और बिफोर दैट एआईपीजी पेपर वाज फ्रेम्ड। सो स्टार्ट करते हैं बहुत बात हो गई स्टार्टिंग हम लोग करेंगे थर्ड साइकिल में तो बेसिक 12 11 12 पे जो आपने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा हार्ट के बारे में कि हार्ट में 4 चेम्बर होते हैं 2 एटी होते हैं 2 वेंट्रिकल होते हैं एओर्टा लेफ्ट साइड से निकलता है पल्मोनरी आर्टरी राइट साइड से निकलती है एसवीसी आईवीसी राइट एट्रियम में ट्यून करती है पल्मोनरी वेन लेफ्ट साइड में ट्यून करती है पूरी बॉडी का ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल पंप करता है एओर्टा से ये पूरी बॉडी में जाता है घूम के वापस वेनस सप्लाई से होके एसवीसी आईवीसी से होके राइट एट्रियम में आता है राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल में पंप करता है पल्मोनरी आर्टरी में जाता है लंग्स में जाता है लंग्स से ब्लड वापस आता है लेफ्ट एट्रियम में कैसे आता है पल्मोनरी वेन से आता है 4 नंबर में होती है और फिर वो नीचे आ जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में वॉल्व कौन कौन सी होती है एट्रियो वेंट्रिकल वॉल्व माने कि जो एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व है वो लेफ्ट साइड में माइट्रल होती है राइट साइड पे ट्राइसेप्टिड होती है
फिर वेंट्रिकल और एओर्टा या वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के बीच में सेमिलिना वॉल्व होती है। तो इसको हमने शॉर्ट में लिख दिया है, ए फॉर एट्रियम, बी फॉर वेंट्रिकल, सेमिलिना वॉल्व को एस से लिखा है, माइट्रल वॉल्व, ट्राइकस्मिड वॉल्व को टीवी से लिखा है, एसबी से एबीसी आपको पता ही होगा, पल्मोनरी वेन को पीवी और पल्मोनरी आर्टरी को पी। सिस्टोल क्या होता है? जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है तो सिस्टोल कहते हैं, जब हार्ट रिलैक्स होता है तो डायस्टोल कहते हैं। एक छोटी सी बात पता ही होगी, चाहिए आपको नहीं पता तो आपसे जान लीजिए कि S1 से लेके S2 का ड्यूरेशन जो होता है वो होता है सिस्टोल का, S2 से लेके S1 का ड्यूरेशन होता है वो होता है डायस्टोल। ठीक है, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। हम लोग धीरे धीरे ये पूरी एक हार्ट की साइकिल आप देखिए, ये हार्ट की पूरी साइकिल है जो S1 से लेके दोबारा S1 पे हम लोग आ रहे हैं, मतलब S1 से S2 पे आती है, फिर S1 पे दोबारा आती है। ये पूरी एक साइकिल है। जब आप ये साइकिल कंप्लीट कर देंगे तो आप सब चीज़ समझ जाएंगे। अभी हम कुछ चीज़ें नहीं समझ रहे हैं, लेकिन हम ये साइकिल स्टार्ट कर रहे हैं। तो अभी हम लोग जिस पॉइंट से साइकिल स्टार्ट कर रहे हैं वो पॉइंट है हमारा सिस्टोल का स्टार्टिंग पॉइंट, यानी कि S1। S1 पे क्या होता है? S1 पे ये होता है कि आपका सिस्टोल स्टार्ट हुआ है S1 से लेके, और S2 से S1 पे डायस्टोल हुआ है। क्यों हुआ है? क्यों S1 से S2 आपका सिस्टोल होता है, ये हम समझेंगे आने वाले टाइम में। ठीक, अभी लेफ्ट साइड ऑफ हार्ट है, राइट साइड को हमने इग्नोर कर दिया, लेफ्ट साइड को ड्रॉप किया। लेफ्ट एट्रियम है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, एओर्टा है। एवी वॉल्व होता है एट्रियम वेंट्रिकल को बीच में, जिसको माइट्रल वॉल्व कहते हैं। और सेमिलुनर वॉल्व होता है लेफ्ट वेंट्रिकल और एओर्टा के बीच में। और एओर्टा को बोल रहे हैं। अब वो क्या रहा है, यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट है ये सिस्टोल का, माने कि हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए। जब कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होती है तो होता क्या है कि हार्ट, ये एलवी चारों तरफ से बंद है, माने कि ना इसमें ब्लड आ रहा है ना ब्लड जा रहा है। इसके पहले क्या हुआ है वो हम आगे आगे समझेंगे। ये स्टार्टिंग पॉइंट पे कंडीशन क्या है वो बस अभी आप अभी के लिए समझ लीजिए कि यहाँ पे हार्ट इस समय एक लेफ्ट वेंट्रिकल को एक कमरा समझिए जिसमें आप अभी बैठे होंगे, और उस कमरे के जो चारों वॉल, मतलब जितने वॉल है उसको लेफ्ट वेंट्रिकल की तरह इमेजिन करिए। और समझिए कि इसमें ना तो इसको ब्लड आ रहा है ना इससे कोई ब्लड जा रहा है, ये कांस्टेंट वॉल्यूम का है। चूंकि ये कांस्टेंट वॉल्यूम पे होता है तो इसको हम लोग कहते हैं आइसो वॉल्यूमेट्रिक। और चूंकि ये कॉन्ट्रैक्शन के टाइम की बात कर रहे हैं, याद करिए मैंने बोला कि S1 से स्टार्टिंग हो रही है और S1 से सिस्टोल स्टार्ट होता है। S1 पे क्या हो रहा है कि S1 पे आ, आपका सिस्टोल स्टार्ट हुआ है तो सारी आपकी वॉल बंद है, और ये कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो रहा है, यानी कि वॉल्यूम कांस्टेंट होके आपका प्रेशर बढ़ रहा है। आइसो वॉल्यूमेट्रिक यानी वॉल्यूम कांस्टेंट, प्रेशर बढ़ रहा है क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। तो आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन का मतलब क्या होगा, वॉल्यूम कांस्टेंट, प्रेशर बढ़ रहा है। आगे बढ़िए, होगा क्या कि इसके अंदर प्रेशर बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा इस कमरे के अंदर जिसमें आप बैठे। तो होगा क्या कि इसमें एक इसमें से रास्ता खुल जाएगा ब्लड को निकलने के। कौन सा रास्ता होगा? याद रखिए कि जो एवी वॉल्व होती है, जो कोई भी वॉल्व होती है, वो बैक फ्लो नहीं होने देती, यानी कि ब्लड ऐसे नहीं जा सकता इस डायरेक्शन में, ये पॉसिबल नहीं है हार्ट के अंदर। वॉल्व का मतलब ये है कि यूनिट डायरेक्शन में फ्लो होगा, एक डायरेक्शन में फ्लो करेगा, यानी एओर्टा से वेंट्रिकल में आएगा, वेंट्रिकल से सॉरी एट्रियम से वेंट्रिकल में आएगा, वेंट्रिकल से एओर्टा में जाएगा। तो अब चूंकि वेस्ट वेंट्रिकल में प्रेशर बढ़ रहा है, ब्लड ऊपर नहीं जाता तो ब्लड नीचे जाएगा, और नीचे कहाँ जाएगा, मतलब एओर्टा में जाएगा इस डायग्राम के साथ। ठीक है, तो एओर्टा में जा रहा है लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में। तो ये वाली वॉल्व कौन सी खुली है? सेमिलिनर वॉल्व खुली हुई है। तो आप इस पॉइंट पे क्या होगा, जो रेड लाइन बनी है यहाँ पे सेमिलिनर वॉल्व ओपन हो रही है। ठीक है, अब इस पे क्या हो रहा है, जैसे सेमिलिनर वॉल्व ओपन होती है तो एक साउंड आता है, उसको हम लोग कहते हैं इजेक्शन क्लिक। ये एक नॉर्मल साउंड है, जल्दी सुनाई नहीं देता है, बट सुनाई दे जाना चाहिए अगर आप कोई बहुत खास करके या फिर आप एक सीधे खड़े हो। तो इजेक्शन क्लिक है, ये नॉर्मल साउंड है, ये आपको अभी के लिए चुप हो जाए। अब क्या हो रहा है कि ये क्यों हो रहा है, सेमिलिनर वॉल्व ओपन होने की वजह से हो रहा है। एक और नाम होता है नॉन इजेक्शन क्लिक, इसके बारे में हम बाद में समझेंगे, पहले आप इजेक्शन क्लिक समझिए। सेमिनल वॉल्व ओपन हुई है क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल में प्रेशर पड़ रहा है, कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुई है, सिस्टोल स्टार्ट हुआ है, तो इजेक्शन क्लिक एक आएगा। ये खुल गया रास्ता वेंट्रिकल से एओर्टा के बीच में, और ब्लड वेंट्रिकल से एओर्टा में फ्लो करेंगे। अब ब्लड ने फ्लो करना स्टार्ट किया तो हुआ क्या कि धीरे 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 लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड का वॉल्यूम कम होता जाएगा, और लेफ्ट वेंट्रिकल का जो प्रेशर है पहले राइज करेगा, फॉल करना स्टार्ट करेगा क्योंकि ब्लड वॉल्यूम कम होते जा रहा है। पहले राइज क्यों कर रहा है, क्योंकि हार्ट कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो प्रेशर तो बढ़ेगा।
लेकिन एक टाइम के बाद जब उसमें ब्लड बचेगा ही नहीं पंप करने के लिए तो उसका प्रेशर कम होने लगेगा। धीरे धीरे प्रेशर कम होके क्या होगा, एक ऐसा पॉइंट आएगा जब लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर एओर्टा के प्रेशर से कम हो जाएगा। मान लें कि एओर्टा में ज़्यादा प्रेशर है, वेंट्रिकल में कम प्रेशर है, तो ब्लड अब आगे नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि आगे हाई प्रेशर रास्ता आ गया और ये क्या है, लो प्रेशर है ना। आगे हाई प्रेशर है और यहाँ पे लो प्रेशर है, तो ब्लड को फिजिक्स के लॉ के हिसाब से हाई प्रेशर से लो प्रेशर भी आना चाहिए, लेकिन वॉल्व इस चीज़ को रोक देगी। वॉल्व यूनिट डायरेक्शन फ्लो चाहती है, तो बैक फ्लो जा नहीं सकता, आगे का फ्लो हो नहीं पा रहा, तो होगा क्या, वॉल्व बंद हो जाती है। वॉल्व बंद हो गई, कौन सी, सेमिलुनर वॉल्व। अब सेमिलुनर वॉल्व क्लोजर हो गया, तो अब कौन सा साउंड आएगा, अब आपका साउंड आएगा जिसको हम लोग कहते हैं S2। ठीक है, S1 से स्टार्ट किया, S2 पे पहुंच गया, यानी कि अब सिस्टम खत्म हो गया। कब खत्म हुआ, जब सेमिलुनर वॉल्व क्लोज हो गई। कब क्लोज हुई, जब वॉल्यूम, जब प्रेशर लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर एओर्टा से कम हो गया। ये सब टर्मिनोलॉजी तो जो मैं बोल रहा हूँ तो ध्यान से सुनते जाइए, क्योंकि आप जब ग्राफ प्लॉट करेंगे तो आपको इन्हीं चीज़ों को देखना है। प्रेशर बहुत खास करके आप याद रखिए कि प्रेशर के ऊपर वॉल्व काम करती है, ना कि ब्लड वॉल्यूम, ये समझ जाइए। लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर कम हुआ, इसीलिए सेमिलुनर वॉल्व बंद हो गया। क्लियर, आगे बढ़िए। अब होता क्या है कि S2 को हम लोग कहते हैं जब सेमिलुनर वॉल्व क्लोज हो रही है, लेकिन किस साइड की, अगर राइट साइड की सेमिलुनर वॉल्व क्लोज होती है और अगर लेफ्ट साइड की सेमिलुनर वॉल्व क्लोज होती है, तो अलग अलग साउंड आते हैं। लेफ्ट साइड पे एओर्टा है तो इस साउंड को हम लोग A2 कहते हैं, क्योंकि सेकंड वर्ड साउंड है और लेफ्ट साइड पे है, एओर्टा से आ रहा है, तो A2। इस तरह पल्मोनरी आर्टरी की जो सेमिलुनर वॉल्व होगी राइट साइड पे, अगर वो बंद होगी तो हम लोग P2। तो A2 अलग है, P2 अलग है। क्यों अलग है, क्योंकि इनकी टाइमिंग में डिफरेंस होता है। क्यों डिफरेंस होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल we know is a very powerful chamber of the heart, it's a very muscular chamber, so it's a very powerful chamber, so वो बहुत जल्दी ब्लड को अपने अंदर से पंप कर देता है। क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल एक पावरफुल चैम्बर है, वो जल्दी से अपना ब्लड पंप कर देता है। इसीलिए A2 जो साउंड है, जो कि लेफ्ट साइड पे एओर्टा और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में आती है, सेमिलुनर वॉल्व, उसके क्लोजर होने की वजह से A2 साउंड आता है। वो जल्दी आ जा रहा है एज कम्पेयर टू राइट साइड। राइट साइड इज अ वीकर हार्ट, पार्ट ऑफ द हार्ट, मतलब वीकर चैम्बर है लेफ्ट की कंपैरिजन, थिनर चैम्बर है, और ये देर से अपना ब्लड पंप कर पाता है, इसीलिए ये देर से आता है, ये जल्दी आता है। जल्दी आता है यानी कि A2, अगर आप ग्राफ ऐसे हम लोग जो लाइन में प्लॉट कर रहे हैं, A2 जल्दी आ गया, P2 लेट है, इसके बीच में जो गैप होता है उसे हम लोग कहते हैं A2 P2 गैप। ठीक है, अब इसके ऊपर अलग से क्वेश्चन होते हैं, वो हम सिनेरियो बाद में समझेंगे, अभी बस आप समझ लीजिए बेसिक। अब हो क्या रहा है, हमने बोला कि सेमिलुनर वॉल्व क्लोज हो गई, अभी लेफ्ट साइड को कंसीडर कर रहे हैं, राइट को भी खुल जाए। लेफ्ट साइड की सेमिलुनर वॉल्व तो क्लोज हो गई, यानी कि क्यों क्लोज हुई, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर कम हो रहा है। अब होगा क्या कि वेंट्रिकल में तो प्रेशर कम हो गया, लेकिन एट्रियम में जब ये वॉल्व बंद थी, माइट्रल वॉल्व, तो ये तो वॉल्व तब से बंद चल रही है जब से हमने कहा स्टार्ट की। और इसके अंदर क्या हो रहा है कि एसबीसी आईवीसी पूरे बॉडी से ब्लड ला रही है, यानी कि राइट एट्रियम में तो ब्लड का वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है। क्योंकि राइट एट्रियम में ब्लड का वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है, तो हम ये कह सकते हैं कि राइट एट्रियम में प्रेशर भी धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। ब्लड वॉल्यूम बढ़ेगा, मान लीजिए किसी बलून के अंदर आप पानी भर रहे हैं, तो जैसे जैसे आप उसके अंदर पानी भरते हैं तो उसका प्रेशर अंदर बढ़ता जाता है और एक समय के बाद वो बलून फट जाता है। सिमिलरली राइट एट्रियम के अंदर ब्लड आता है तो उसके अंदर ये इसका प्रेशर बढ़ता जा रहा है। एक समय तक ये प्रेशर बढ़ेगा, फिर क्या होगा कि राइट एट्रियम इसको, राइट वेंट्रिकल में फिर लेफ्ट एट्रियम इसको, लेफ्ट वेंट्रिकल में जिस साइड ऑफ हार्ट की हम बात कर रहे हैं उस साइड के हिसाब से, क्योंकि एसवीसी और आईवीसी राइट साइड को होती है, तो कायदे से राइट हार्ट होना चाहिए, मैंने रोटा लिखा हुआ, बट अभी आप बस इतना समझिए कि एसबीसी आईबीसी इसके अंदर ब्लड ला रही है, एंड एट द सेम टाइम अगर चूंकि हम लेफ्ट साइड की बात कर रहे हैं तो इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं पल्मोनरी वेन। पल्मोनरी वेन लंग से ला रही है ब्लड टू द लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट। ठीक है, लेफ्ट एट्रियम, तो लेफ्ट एट्रियम का भी प्रेशर बढ़ता जा रहा है। अब होगा क्या, क्योंकि एट्रियम में प्रेशर ज़्यादा है, वेंट्रिकल में प्रेशर कम है, तो ब्लड कहाँ से दिखाया जाएगा, एट्रियम से वेंट्रिकल में आ जाएगा। तो अब क्या हो रहा है कि जब ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल में आता है, इसको हम कहते हैं डायस्टोल। वेंट्रिकुलर डायस्टोल में क्या होगा कि ब्लड वेंट्रिकल में आ रहा है, वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है, वेंट्रिकल का प्रेशर कम है और एट्रियम का प्रेशर ज़्यादा है, तो एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा है।
अब होता क्या है, जब हमने सेमिनल वॉल्व को क्लोज किया था उस टाइम पे दोबारा से सेमिनल वॉल्व क्लोज हो गई, माइट्रल वॉल्व भी फिलहाल इस मोमेंट पे क्लोज है। तो ये जो ड्यूरेशन है जब हमारा सिस्टोल खत्म हो गया है और जब प्रॉपर राइट हर्ट की फीलिंग स्टार्ट नहीं हुई है, उस बीच में जो गैप होता है जिसके अंदर ये दोनों वॉल्व फिर से क्लोज है लेकिन अब रिलैक्सेशन हो रहा है, इसको हम लोग कहेंगे आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। फिर से समझ, सिस्टोल खत्म हो चुके हैं, सेमिनल वॉल्व क्लोज हो चुकी है, लेफ्ट वेंट्रिकल की फिलिंग स्टार्ट हुई, शब्दों पे ध्यान दीजिए, फिलिंग स्टार्ट हुई लेकिन सिस्टोल खत्म हो चुका है, तो ये ड्यूरेशन को हम कहते हैं डायस्टोल। डायस्टोल स्टार्ट हो चुका है, फिलिंग नहीं स्टार्ट हुई, फिलिंग कब होगी, जब लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर कम हो जाएगा, लेफ्ट एट्रियम का प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। उस टाइम में क्या होता है कि राइट हार्ट रिलैक्स तो कर रहा है बट अभी वॉल्व ओपन नहीं है, तो इसे आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। फिर वही एनालॉजी है कि एक कमरा बंद है, चारों मतलब सारी फेसेस उसके बाद में कमरे के रूफ टॉप चारों ओर, तो अब उसमें ना तो ब्लड आ सकता है ना ब्लड जा सकता है, लेकिन चूंकि ये रिलैक्सेशन के फेस में है, तो ये रिलैक्सेशन एंड वॉल्यूम कांस्टेंट है, आइसोवॉल्यूमेट्रिक आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन इस केस में। अब मैंने बोला था कि एटीएम में तो वॉल्यूम ब्लड बढ़ता जा रहा है, 1.1 एटीएम खुल जाएगा, तो अब फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी, जैसे फिलिंग स्टार्ट होती है तो एटीएम से वेंट्रिकल में ब्लड आता है। अब जैसे ही फिलिंग स्टार्ट हुई, माने कि ये जो वॉल्व है, माइट्रल वॉल्व हो या ट्राइकुस्पिड वॉल्व हो, जैसे वो खुलेगा तो उसके खुलने पर आती है ओपनिंग स्नैप। एक बार रिवाइज कर लीजिए कि ओपनिंग स्नैप आती है जब माइट्रल वॉल्व या ट्राइकुस्पिड वॉल्व खुलती है और एटीएम से वेंट्रिकल में ब्लड आता है। इजेक्शन क्लिक होती है जब वेंट्रिकल से एओर्टा में या वेंट्रिकल से पल्मोनरी आती है। अब आ जाइए, ये दोनों हार्ट को भी आप छोड़ दीजिए और इसकी एक्सपोर्ट को फिलहाल को छोड़ दीजिए। पहले आप इतना समझ लीजिए जितना मैंने अभी तक आपको समझाया, इसको रिवाइज कर लीजिए, नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे की बात करेंगे। थैंक यू।